हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू द अनदर लेक्चर। तो आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज हार्ट साउंड। इससे पहले हमने कार्डियक साइकिल स्टार्ट किया था। तो कार्डियक साइकिल क्या होता है, उसके क्या क्या इवेंट्स होते हैं, ये हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। तो आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज हार्ट साउंड। हार्ट साउंड्स और कार्डियक साइकिल बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको अच्छे से करना है, ठीक है। तो हार्ट साउंड होता क्या है? हार्ट साउंड्स आर द साउंड्स व्हिच आर प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द मैकेनिकल एक्टिविटीज ऑफ द हार्ट। हार्ट साउंड्स ऐसी साउंड्स होती है जो कि किसकी वजह से प्रोड्यूस होती है? मैकेनिकल एक्टिविटीज ऑफ द हार्ट की वजह से प्रोड्यूस होती है। हार्ट की मैकेनिकल एक्टिविटीज क्या क्या होती है? दो ही मैकेनिकल एक्टिविटीज होती है, या तो हार्ट आपका कंट्रैक्ट करेगा या तो हार्ट आपका रिलैक्स करेगा। द कंट्रैक्शन ऑफ हार्ट इज कॉल्ड सिस्टोल एंड द रिलैक्सेशन ऑफ हार्ट इज कॉल्ड डायस्टोल, विच टुगेदरली मेक द साइकिल, जिसको हमने कार्डियक साइकिल कहा था, जो कि हमने इससे पहले वाले लेक्चर में डिस्कस किया था, ठीक है। फिर से बता देता हूं, हार्ट साउंड्स क्या होते हैं? दीज आर द साउंड्स प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द मैकेनिकल एक्टिविटीज ऑफ द हार्ट। मैकेनिकल एक्टिविटीज मींस सिस्टोल एंड डायसिस्टोल, मींस कंट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन। आपके कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की वजह से जो हार्ट में साउंड्स प्रोड्यूस हो रही है, उन्हीं को क्या कहा गया है? उन्हीं को हार्ट साउंड्स कहा गया है। कितनी होती है हार्ट साउंड्स? जब हमने लास्ट टाइम कार्डियक साइकिल पढ़ा था, वहां पे हमने देखा था देयर आर 4 हार्ट साउंड्स, ठीक है। कितनी होती है? 4 हार्ट साउंड्स। और वो कैसे प्रोड्यूस होती है, इसका हमने ब्रीफ इंट्रोडक्शन देखा था, लेकिन आज हम उसी चीज को डिटेल में करने वाले हैं, ठीक है। तो कितनी हार्ट साउंड्स होती है? देयर आर 4 हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द वेंट्रिकुलर इवेंट्स ऑफ द कार्डियक साइकिल। हमने देखा था कि अगर हम क्लिनिकल प्रैक्टिसेस की बात करते हैं तो उसमें हम वेंट्रिकुलर इवेंट्स लेते हैं, क्योंकि जो एट्रियल इवेंट्स होते हैं वो आपके वेंट्रिकुलर इवेंट्स ऑफ द कार्डियक साइकिल के साथ क्या करते हैं? कोइंसाइड करते हैं। दैट इज व्हाई वी टेक द वेंट्रिकुलर इवेंट्स। इसीलिए ये 4 हार्ट साउंड्स किस में प्रोड्यूस होगी? वेंट्रिकुलर इवेंट्स ऑफ द कार्डियक साइकिल में, ठीक है, जो कि आपने लास्ट टाइम पढ़ा था। आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन, आइसोमेट्रिक रिलैक्सेशन, रैपिड फिलिंग फेज में देखा था, ठीक है, एट्रियल किक में देखा था, ठीक है। तो वही 4 साउंड्स आज हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। तो जिन्होंने पिछला लेक्चर अटेंड नहीं किया उनके लिए मैं यहाँ पे बता देता हूँ, छोटा सा रिकैप करते हैं। यहाँ पे देखिए, तो सबसे पहले हमने डिस्कस किया था कि आपके सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा के थ्रू आपका जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था दैट वाज किस में आ रहा था? आपके राइट एट्रियम में आ रहा था, ठीक है। सुपीरियर और इंफीरियर जो वेना कावा है, दीज कैरी द ब्लड फ्रॉम अपर पार्ट्स ऑफ द बॉडी एंड लोअर पार्ट्स ऑफ द बॉडी रेस्पेक्टिवली, ठीक है। किस में आ गया? राइट एट्रियम में। एंड फ्रॉम राइट एट्रियम हमने देखा था जब एट्रियल सिस्टोल हुआ था तो 10% ऑफ द एट्रियल ब्लड किस में आ गया था? वेंट्रिकल्स में, वेंट्रिकल्स में आ गया था। इट वॉज ड्यू टू एट्रियल किक, जिसको हमने क्या कहा था? एट्रियल सिस्टोल कहा था, ठीक है। तो 10% ऑफ द ब्लड आपके एट्रिया से वेंट्रिकल्स में आ गया। किसके थ्रू आया था? बाय मींस ऑफ 3 कस्प स्ट्रक्चर दैट वाज नेम्ड एज ट्राइकस्पिड वैल्यू, ठीक है। तो इस ट्राइकस्पिड वैल्यू के थ्रू ये ब्लड इसमें आ गया था, वेंट्रिकल्स में आया, ठीक है। अब क्या हुआ? जैसे ही एट्रिया ने कंट्रैक्ट किया उस टाइम पे आपके वेंट्रिकल्स कैसे थे? रिलैक्स्ड स्टेट में थे। अब जैसे ही ब्लड वेंट्रिकल्स में आ गया, अब वेंट्रिकल्स में प्रेशर बढ़ेगा, जिसकी वजह से वेंट्रिकुलर मसल्स क्या करने स्टार्ट करेंगे? अपनी कंट्रैक्शन, मींस अब वेंट्रिकल्स आपके सिस्टोल में आएंगे। बिफोर कंट्रैक्शन अगर ये कंट्रैक्ट करेंगे तो जो ब्लड इनमें आया था वो वापस चला जा सकता है एट्रियम में। टू प्रिवेंट दैट ये वाल्व्स क्लोज होते हैं, ठीक है। तो जब ये वाल्व क्लोज होते हैं, ये आपकी फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस करते हैं, जिसको हमने लब कहा था, ठीक है। दैट वाज रिस्पांसिबल फॉर द प्रोडक्शन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड, जिसको हमने क्या कहा था? लब कहा था। तो ये हो गई थी आपकी पहली हार्ट साउंड। उसके बाद क्या हुआ था? आपके वेंट्रिकल से ब्लड इजेक्ट हुआ आपकी पल्मोनरी आर्टरी और इयोटा में। किसके थ्रू हुआ था? सेमिल्यूनर वाल्व्स के थ्रू हुआ था। तो जब ब्लड लीव किया वेंट्रिकल से, तो वेंट्रिकल्स में आपका प्रेशर फॉल हो गया फिर से। तो जब प्रेशर फॉल हो गया, प्रेशर किन में बढ़ गया? आपके पल्मोनरी आर्टरी और इयोटा में प्रेशर बढ़ गया। तो जैसे ही उनमें प्रेशर बढ़ गया, वेंट्रिकल में प्रेशर कम हो गया। बिकॉज ऑफ दिस प्रेशर ग्रेडियंट सेमिल्यूनर वाल्व्स क्लोज हो गए। तो सेमिल्यूनर वाल्व्स जब क्लोज हो गए, एक साउंड प्रोड्यूस हो गई दैट वाज कॉल्ड एज द डब। दिस इज द सेकंड हार्ट साउंड, ठीक है। तो पहली हार्ट साउंड आपकी लब थी, जो कि किसकी वजह से प्रोड्यूस हो गई थी? क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वैल्यू, मींस बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड
tricuspid valve, and second heart sound was produced because of the closure of semilunar valve when the pressure falls in the ventricle, and at the same time the pressure was increasing in the pulmonary artery and aorta, and because of this pressure gradient these semilunar valve get closed. तो जैसे ही semilunar valve close होंगे तो आपकी कौन सी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, दैट इज डब. तो इस वे में आपने देखा आपकी पहली हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है, सेकंड हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है. तो कैसे हो रही है, बिकॉज ऑफ दीज मैकेनिकल एक्टिविटीज ऑफ द हार्ट, यानी या तो कंट्रैक्शन की वजह से, रिलैक्सेशन की वजह से, सिस्टोल और डायसिस्टोल की वजह से साउंड प्रोड्यूस हो रही है. आपने देखा फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड. आई होप आप इस चीज को अच्छे से समझ गए होंगे. आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम आगे चलते हैं. ले लीजिए. तो पहले हम समझते हैं आपकी थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है. ठीक है, सबसे पहले हम लोग समझेंगे थर्ड हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है, उसके बाद हम समझेंगे फोर्थ हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है. तो थर्ड हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है, आपके वेंट्रिक्यूलर डायस्टोल की डायस्टोल पीरियड जो उसी में प्रोड्यूस हो रही है, वेंट्रिक्यूलर डायस्टोल में. ठीक है, वेंट्रिक्यूलर डायस्टोल. जब कौन सा इसका फेज था, दैट वाज रैपिड फिलिंग फेज. ठीक है, रैपिड फिलिंग फेज में ये प्रोड्यूस हो रही है, रैपिड फिलिंग फेज. ठीक है, रैपिड फिलिंग फेज. इसमें क्या होता था रैपिड फिलिंग फेज में, जब हमने देखा था कि जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स ओपन हो गए, एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जब ओपन हो गए तो ब्लड आपका एट्रिया से किसमें रश करता है, वेंट्रिकल्स में. हमने देखा था जो इनिशियल फिलिंग होती है वो वेरी रैपिड होती है और इसमें आपका 70% ऑफ द ब्लड किसमें चला जाता है, वेंट्रिकल्स में इनिशियली. ठीक है, तो 70% आ गया. इस ब्लड मूवमेंट की वजह से जो ये रैपिड आ रहा है ये एक साउंड प्रोड्यूस करता है जिसको हमने क्या कहा था, थर्ड हार्ट साउंड. ठीक है, यहां से आपकी थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी. ठीक है, थर्ड हार्ट साउंड. अब फोर्थ हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है, हमने बात की थी जो रिमेनिंग 30% है जो आपका ब्लड बचा है एट्रियम में, वो दो वे में आता है. जो आपका 20% ऑफ द ब्लड है उसकी स्लो फिलिंग होती है, उसकी क्या होती है, स्लो फिलिंग होती है. लेकिन जो आपका 10% होता है उसकी भी रैपिड फिलिंग होती है फिर से, यानी लास्ट का जो 10% बचा उसकी भी रैपिड फिलिंग हो जाएगी. ठीक है, कैसे हो जाएगी, मान लीजिए यहाँ पे 10% ऑफ द ब्लड बचा, अब क्या करेगा, जो आपका एट्रियम होगा वो पंप करेगा, इसको किक करेगा, दैट इज कॉल्ड एज द एट्रियल किक. ठीक है, एट्रियल किक, जो कि आपने कार्डियक साइकिल जब हमने पढ़ा था वहां पे हमने डिटेल में पढ़ा था कैसे होता है. ठीक है, एट्रियल किक जब इसको पंप करेगा इस रिमेनिंग 10% ऑफ द ब्लड भी किसमें आ जाएगा, आपके वेंट्रिकल्स में. ठीक है, इस एट्रियल किक की वजह से आपकी कौन सी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, आपकी फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी. ठीक है, इस वे में आपकी कितनी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, 4 हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी. ठीक है, क्लोजर ऑफ वाल्व से 2 हार्ट साउंड्स, मूवमेंट ऑफ ब्लड से 1 हार्ट साउंड, और दूसरी एट्रियल किक की वजह से लास्ट हार्ट साउंड, दैट इज द फोर्थ हार्ट साउंड. ठीक है, अब हम एक एक करके इनको डिस्कस करते हैं और इनकी अप्लाइड फिजियोलॉजी पढ़ते हैं. ठीक है, आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद आगे चलते हैं. ले लीजिए. तो आइए अब हम एक एक करके समझते हैं एक एक हार्ट साउंड को. तो सबसे पहले फर्स्ट हार्ट साउंड, या जिसको हमने लब कहा था. ठीक है, तो सबसे पहले इसका देखेंगे कि ये कैसे प्रोड्यूस हो रही है, उसके बाद इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी डिस्कस करते हैं. ठीक है, सबसे पहले प्रोड्यूस कैसे हो रही है, जैसे मैंने अभी बताया, इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व. जब आपके बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वाल्व क्लोज होंगे तो वो आपकी एक साउंड प्रोड्यूस करेंगे, दैट इज द फर्स्ट हार्ट साउंड, या जिसको हमने लब कहा था. अब ये कब क्लोज करते हैं, कौन से पीरियड में क्लोज करते हैं, जब आपने पढ़ा था कार्डियक साइकिल, आपने पढ़ा था एक फेज होता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल का, दैट इज द आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन. ठीक है, आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन, आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन. तो इट इज प्रोड्यूस्ड, किस में प्रोड्यूस हो रही है, आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल. ये आप अपने नोट्स में ऐड कर देना, इट इज प्रोड्यूस्ड इन द आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल. ठीक है, किसकी वजह से प्रोड्यूस हो रही है, बिकॉज ऑफ क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व. एंड मैंने यहाँ पे लिखा है ड्यू टू द मूवमेंट ऑफ ब्लड, स्मॉल वॉइस ये भी ऐड करता है, कौन, मूवमेंट ऑफ ब्लड जो कि इजेक्ट होता है वेंट्रिकल से, किस में जाता है, पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा में, वो भी स्मॉल अमाउंट ऑफ वॉइस ऐड करता है इस लब में, जो कि आपकी फर्स्ट हार्ट साउंड है. लेकिन मैक्सिमम पोर्शन कौन कंट्रीब्यूट करता है, बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स. ठीक है, तो किस फेज में हो रही है, आइसोमेट्रिक कंट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल. ठीक है, ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल.
ठीक है, हो गया ये। उसके बाद इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी क्या है, सबसे पहली जो है दैट इज रिडुप्लीकेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। रिडुप्लीकेशन मींस स्प्लिटिंग, मतलब आपकी जो फर्स्ट हार्ट साउंड होगी वो स्प्लिट होगी। कैसे स्प्लिट होगी, किस कंडीशन में स्प्लिट होगी, आइए समझते हैं। तो क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, एसिंक्रोनस क्लोजर ऑफ बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वैल्यू। मतलब जो आपके वैल्व्स होते हैं बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वैल्यू वो साइमल्टेनियसली क्लोज नहीं होंगे। मतलब यूजुअली क्या होता है, नॉर्मल कंडीशंस में दे क्लोज साइमल्टेनियसली, मतलब आपका बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वैल्यू एक साथ क्लोज करके फर्स्ट हार्ट साउंड प्रोड्यूस करता है। लेकिन इन वेरियस कंडीशंस, या जिसको हमने रिडुप्लीकेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड का, इसमें क्या होता है, या तो आपका पहले बाइकस्पिड वैल्यू क्लोज होगा उसके बाद ट्राइकस्पिड, या पहले ट्राइकस्पिड फिर बाइकस्पिड, मतलब साइमल्टेनियस क्लोजर नहीं होता यहाँ पे। ठीक है, ये किन किन कंडीशंस में देखा जाता है कि साइमल्टेनियसली क्लोज नहीं होते। इट इज ऑकर्स इन द कंडीशंस लाइक एट्रियल सेप्टल डिफेक्टस। जब आपके एट्रिया के जो सेप्टास होते हैं उनमें कुछ डिफेक्ट्स होते हैं, उस कंडीशंस में क्या होती है, आपकी रिडुप्लीकेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड हो जाती है। मींस साइमल्टेनियस क्लोजर ऑफ वैल्व्स नहीं होता, या पहले बाइकस्पिड क्लोज करेगा पहले ट्राइकस्पिड क्लोज करेगा। ठीक है, साइमल्टेनियसली ये क्लोज नहीं करेंगे, जो कि नॉर्मल कंडीशंस है। ठीक है, तो ये इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी होगी पहली, दैट इज रिडुप्लीकेशन ऑफ द फर्स्ट हार्ट साउंड मींस स्प्लिटिंग ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड, या जिसको हम कहते हैं मतलब एसिंक्रोनस, मतलब साइमल्टेनियसली नहीं हुई क्लोज आपके बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वैल्यू। ठीक है, तो इसी के साथ आपके रिडुप्लीकेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड कंप्लीट, यानी पहली अप्लाइड फिजियोलॉजी कंप्लीट। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद सेकंड पे चलते हैं, ले लीजिए। आगे चलते कंटिन्यू करते हैं। तो पहले हमने देखी थी पहली अप्लाइड फिजियोलॉजी, दैट वाज रिडुप्लीकेशन ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड। उसमें क्या होते थे, साइमल्टेनियस क्लोजर नहीं होता था वैल्व्स का, जिसकी वजह से पैथोलॉजी क्रिएट हो गई। ठीक है, अब सेकंड आता है दैट इज द सॉफ्ट फर्स्ट हार्ट साउंड। मतलब आपकी जो फर्स्ट हार्ट साउंड होगी वो कैसी ऑडिबल होगी, सॉफ्ट होगी। ठीक है, हार्ट साउंड बिकम सॉफ्ट एंड इंटेंसिटी ऑफ द साउंड डिक्रीजेस। जब आपकी हार्ट साउंड सॉफ्ट हो जाएगी तो उसकी इंटेंसिटी कैसी हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। और ये कब कब हर्ट की जाएगी, इन पैथोलॉजिकल कंडीशंस लाइक हाइपोटेंशन, मतलब जब लो ब्लड प्रेशर होगा तो उस टाइम जो आपकी फर्स्ट हार्ट साउंड होगी दैट विल बी सॉफ्ट, या उसकी इंटेंसिटी कम होगी। और इट कैन बी हर्ड इन केस ऑफ मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन। ठीक है, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन के केस में भी ये हर्ट हो सकती है। इन केस ऑफ हाइपोटेंशन या लो ब्लड प्रेशर की टाइम पे भी आपकी जो फर्स्ट हार्ट साउंड होगी वो कैसी होगी, सॉफ्ट। यहाँ पे मैंने लिखा है हार्ट साउंड बिकम्स सॉफ्ट एंड इंटेंसिटी ऑफ द साउंड डिक्रीजेस occurs in case of low blood pressure, जिसको हमने हाइपोटेंशन कहा, एंड मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन। ठीक है, तो इन दो पैथोलॉजिकल कंडीशंस में आपकी जो फर्स्ट हार्ट साउंड होगी वो कैसी होगी, दैट विल बिकम द सॉफ्ट, और उसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी। दिस इज द सॉफ्ट और फर्स्ट हार्ट साउंड। ठीक है, तीसरा आता है आपका लाउड हार्ट साउंड। लाउड हार्ट साउंड में क्या होगा, आपकी जो फर्स्ट हार्ट साउंड होगी वो बहुत लाउड हो जाएगी, तेज हो जाएगी। किन कंडीशंस में होगा, occurs in case of mitral stenosis। मिट्रल किसको कहते हैं, मिट्रल कहते हैं वैल्यू को, जिसको हम कहते हैं बाइकस्पिड वैल्यू। ठीक है, बाइकस्पिड वैल्यू, उसी का दूसरा नाम क्या होता है, मिट्रल वैल्यू। जब उसकी स्टेनोसिस हो जाएगी तो उस कंडीशंस में होगा, जब आपका चेस्ट वॉल थिन होगा तो कैसी हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी, लाउड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। ठीक है, तो लाउड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड इन द कंडीशंस लाइक मिट्रल स्टेनोसिस एंड द थिन चेस्ट वॉल। ठीक है, इसी के साथ आपकी अप्लाइड फिजियोलॉजी ऑफ फर्स्ट हार्ट साउंड कंप्लीट। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद सेकंड हार्ट साउंड पे चलते हैं, ले लीजिए। आगे चलते हैं, आगे आता है आपका सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, तो हमने फर्स्ट हार्ट साउंड कंप्लीट किया, कैसे प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, कौन कौन से फैक्टर्स हैं, और उसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी भी कंप्लीट कर दी। अब आते हैं हम सेकंड हार्ट साउंड पे। तो सेकंड हार्ट साउंड में भी हम यही चीजें डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द प्रोटोडायस्टोल पीरियड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ठीक है, आपका जो वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है उसका एक पीरियड हमने डिस्कस किया था, दैट वाज प्रोटोडायस्टोल, यानी पहला ही पीरियड। उसके दौरान क्या होता था कि जो आपके वेंट्रिकल्स का प्रेशर था वो डिक्रीज होता है। क्यों डिक्रीज होता है, क्योंकि वेंट्रिकल से ब्लड आपका लीव करता था एंड एंटर करता था पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा में। ठीक है, जब ब्लड चला गया तो उसमें प्रेशर फॉल हुआ, यहां से ब्लड आपका किस में आ गया, पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा में। तो बिकॉज ऑफ दैट ब्लड, उनमें जो प्रेशर होगा वो बढ़ेगा, एंड यहां पे एक प्रेशर ग्रेडियंट बना, पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा में ज्यादा, वेंट्रिकल्स में कम। इस प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से क्या हो गए थे, आपके सेमिल्यूनर वैल्यू क्लोज हो गए थे। दिस ऑल वाज हैपनिंग इन द प्रोटोडायस्टोल पीरियड ऑफ द वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ठीक है, मैंने यहाँ पे लिखा है इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द प्रोटोडायस्टोल पीरियड ऑफ द वेंट्रिकुलर डायस्टोल।
तो जब प्रेशर फॉल हुआ उसकी वजह से क्या हुआ था, सेमिल्यूनर वैल्यू क्लोज कर रहे थे। तो जब सेमिल्यूनर वैल्यू क्लोज कर रहे थे उसकी वजह से आपकी सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुई थी, जिसको हमने क्या कहा था, जिसको हमने कहा था डब। ठीक है, तो आपकी दो हार्ट साउंड प्रोड्यूस, पहले लब फिर आ गई आपकी डब। ठीक है, अब इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी पढ़ते हैं। इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी में सबसे पहले सेम है जैसे हमने उधर देखा था रिडुप्लीकेशन, यहाँ पे भी है आपकी रिडुप्लीकेशन ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड, रिडुप्लीकेशन ऑफ सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, तो जैसा हमने फर्स्ट हार्ट साउंड में देखा था रिडुप्लीकेशन हुई थी। रिडुप्लीकेशन मतलब सर स्प्लिटिंग। स्प्लिटिंग में क्या होता था कि जो आपके वैल्व्स हैं, जो कि बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड, सिमिलरली सेमिल्यूनर वैल्व्स भी दो है, एक तो पल्मोनरी वैल्यू और इयोटिक वैल्यू, तो वो भी नॉन साइमल्टेनियसली क्लोज हो रहे थे, तो रिडुप्लीकेशन हो रही थी। तो यहां पे भी क्या हो रहा है, एसिंक्रोनस क्लोजर ऑफ सेमिल्यूनर वैल्यूज। एसिंक्रोनस आप समझ गए होंगे, साइमल्टेनियसली नहीं हो रहे, नॉन साइमल्टेनियस क्लोजर ऑफ द सेमिल्यूनर वैल्यूज। सेमिल्यूनर वैल्यूज कौन कौन से, पल्मोनरी, इयोटिक वैल्यू। ठीक है, मतलब ये एक ही टाइम पे बंद नहीं हो रहे, जिसकी वजह से एक पैथोलॉजी क्रिएट हो रही है, दैट इज रिडुप्लीकेशन ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, अब ये किन किन कंडीशंस में होती है वो हम देखते हैं। ऑकर्स ड्यूरिंग राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक। जो आपका हार्ट होगा उसका जो राइट बंडल ब्रांच होगा, अगर वो ब्लॉक होगा तो इट विल डेफिनेटली कॉज अ रिडुप्लीकेशन ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड। दूसरी कंडीशन, राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी। जो आपका वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी के केस में भी क्या होगा, आपका रिडुप्लीकेशन ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड होगा। ठीक है, तो दो कंडीशंस याद रखनी है, ऑकर ड्यूरिंग राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक एंड इन द राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी। आपकी जो सेकंड हार्ट साउंड होगी वो स्प्लिट हो जाएगी। ठीक है, तो अगर हम नॉर्मली देखें फिजियोलॉजिकल कंडीशंस में, जो आपके इयोटिक वैल्व्स होते हैं, दो होते हैं, इयोटिक और पल्मोनरी। ठीक है, इयोटिक वैल्यू पहले ही क्लोज होते हैं एज कंपेयर टू दैट ऑफ पल्मोनरी वैल्यू। ठीक है, अब अगर हम फिजियोलॉजिकली देखें तो फिजियोलॉजिकल कंडीशंस में क्या होता है, नॉर्मली जब हम इंस्पायर करते हैं तो इसके दौरान जो गैप होती है, मान लीजिए आपका जो इयोटिक वैल्यू और पल्मोनरी वैल्यू है, इनके दरमियान गैप है 2 सेकंड। मतलब इयोटिक वैल्यू पहले क्लोज कर रहा है, उसके 2 सेकंड बाद पल्मोनरी वैल्यू क्लोज कर रहा है। ठीक है, जो कि नॉर्मल कंडीशंस है। इयोटिक नॉर्मल कंडीशंस में यही होता है, इयोटिक वैल्यू पहले ही क्लोज होते हैं एज कंपेयर टू पल्मोनरी वैल्यू। ठीक है, मान लीजिए ये 2 सेकंड है, तो जब हम इंस्पायरेशन करते हैं तो ये 2 सेकंड की बजाय 4 सेकंड होता है। ठीक है, मतलब दिस गैप बिटवीन इयोटिक एंड पल्मोनरी वैल्यू वाइडन्स ड्यूरिंग द इंस्पायरेशन। यहां पे मैंने लिखा है इयोटिक वैल्यू क्लोज प्रायर टू पल्मोनरी वैल्यूज, ड्यूरेशन वाइडन्स, ये ड्यूरेशन बढ़ जाएगी, 2 से 4 हो गई जब हमने क्या किया, इंस्पायर किया, एंड दिस ड्यूरेशन नैरोज ड्यूरिंग द एक्सपायरेशन। मतलब अभी ये 2 सेकंड थी, अब जब हम एक्सपायरेशन करेंगे ये 1 ही सेकंड की रहेगी ये ड्यूरेशन बिटवीन द इयोटिक एंड द पल्मोनरी वैल्यू। आई होप आप समझ गए होंगे। ठीक है, मैं फिर से बता देता हूँ। ठीक है, हमने स्टार्ट किया अप्लाइड फिजियोलॉजी ऑफ सेकंड हार्ट साउंड। इसमें हमने देखा रिडुप्लीकेशन होगी, यानी एसिंक्रोनस क्लोजर होगा सेमिल्यूनर वैल्व्स का, मतलब साइमल्टेनियसली क्लोज नहीं करेंगे। ऑकर्स इन कंडीशंस लाइक राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक एंड राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी। ठीक है, ये कंप्लीट। उसके बाद हमने नॉर्मल कंडीशंस में देखा है, जिसको हम फिजियोलॉजिकल कंडीशंस भी कह सकते हैं। उसमें क्या होता है, आपके इयोटिक वैल्यू क्लोज करते हैं प्रायर टू पल्मोनरी वैल्यू, और ये जो ड्यूरेशन गैप होती है, जब हम इंस्पायर करते हैं तो ये बढ़ जाता है, लेकिन जब भी हम एक्सपायरेशन करते हैं तो ये कम हो जाती है। वही मैंने यहाँ पे लिखा है, ड्यूरेशन वाइडन्स ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड नैरोज ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। आई होप आप समझ गए होंगे। तो ये पहली फिजियोलॉजी, इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी सेकंड हार्ट साउंड की होगी। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद आगे चलते हैं, ले लीजिए। तो मूविंग टू द सेकंड अप्लाइड फिजियोलॉजी, ठीक है, दैट इज अ लाउड और सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, तो हम लाउड सेकंड हार्ट साउंड अब डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने पढ़ा रिडुप्लीकेशन ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड, अब हम लाउड सेकंड हार्ट साउंड डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो ये कब प्रोड्यूस होती है और किन कंडीशन में प्रोड्यूस होते हैं देखते हैं। प्रोड्यूस्ड ड्यू टू ईदर क्लोजर ऑफ इयोटिक और पल्मोनरी वैल्यू। तो आपकी जो सेकंड हार्ट साउंड होती है दैट बिकम्स लाउड, 2 वैल्व से तो किसी एक की वजह से तो प्रोड्यूस होगी, या तो आपकी इयोटिक की वजह से प्रोड्यूस होगी या फिर पल्मोनरी वैल्यू के क्लोजर की वजह से लाउड हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। ठीक है, अब इयोटिक की वजह से कब होगी और पल्मोनरी वैल्यू की वजह से कब होगी? प्रोड्यूसेस लाउड साउंड, आपका जो इयोटिक है इट प्रोड्यूसेस द लाउड साउंड इन केस ऑफ सिस्टेमिक हाइपरटेंशन। ठीक है, एंड पल्मोनरी वैल्यू प्रोड्यूसेस लाउड साउंड इन केस ऑफ पल्मोनरी हाइपरटेंशन। तो दोनों साउंड्स कब प्रोड्यूस हो रही है, आपने एक चीज याद रखनी है,
लाउड साउंड कब प्रोड्यूस हो रही है? इन केस ऑफ हाइपरटेंशन। अगर आपका इयोटिक वैल्यू की वजह से लाउड साउंड आ रही है तो इट मीन सिस्टमिक हाइपरटेंशन है। अगर आपकी पल्मोनरी वैल्यू की वजह से लाउड साउंड आ रही है इट मीन आपकी पल्मोनरी हाइपरटेंशन है। ठीक है, समझ गए? ठीक है, प्रोड्यूस्ड ड्यू टू ईदर क्लोजर ऑफ इयोटिक और पल्मोनरी वैल्यू। कब प्रोड्यूस करेगा इयोटिक वाला लाउड साउंड? इन केस ऑफ सिस्टमिक हाइपरटेंशन। एंड पल्मोनरी वाला कब लाउड साउंड प्रोड्यूस करेगा? इन केस ऑफ पल्मोनरी हाइपरटेंशन। ये कंप्लीट होगी लाउड और सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, तो इसकी दो अप्लाइड फिजियोलॉजी डिस्कस हो गई। अब हम चलते हैं आगे, दैट इज द थर्ड हार्ट साउंड। तो थर्ड हार्ट साउंड कब प्रोड्यूस होती है? इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द रैपिड फिलिंग फेज ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल। जब आपका वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है, उसका जो रैपिड फिलिंग फेज होता है, पीरियड होता है, उसी के दौरान आपकी थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। कैसे प्रोड्यूस होती है? क्योंकि उस दौरान जो ब्लड होता है 70% ऑफ द ब्लड रशेस फ्रॉम एट्रिया इनटू द वेंट्रिकल्स। ठीक है, बिकॉज ऑफ दैट मूवमेंट ऑफ ब्लड एक साउंड प्रोड्यूस होती है, दैट इज कॉल्ड एज द थर्ड हार्ट साउंड। आई होप आप समझ गए होंगे किस वाले पीरियड में। यहाँ पे मैंने लिखा है प्रोड्यूस्ड इन द रैपिड फिलिंग फेज ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल बिकॉज और ड्यू टू द मूवमेंट ऑफ ब्लड फ्रॉम एट्रिया से वेंट्रिकल्स तक। ठीक है, ये होगी थर्ड हार्ट साउंड। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद हम इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी डिस्कस करते हैं। ले लीजिए, आगे चलते हैं अप्लाइड फिजियोलॉजी ऑफ थर्ड हार्ट साउंड। तो ठीक है, इससे पहले हमने देखा थर्ड हार्ट साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, कहाँ पे प्रोड्यूस हो रही है, कौन से वाली फेज में प्रोड्यूस हो रही है। ठीक है, रैपिड फिलिंग फेज में प्रोड्यूस हो रही है बिकॉज ऑफ मूवमेंट ऑफ द ब्लड की वजह से। ठीक है, अब इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी डिस्कस करते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा है थर्ड हार्ट साउंड कैन बी हर्ड इन एथलीट्स एंड चिल्ड्रंस। मतलब अगर हम नॉर्मल कंडीशंस में देखें तो दिस थर्ड हार्ट साउंड इज ऑडिबल, इसको हम सुन सकते हैं, लेकिन किससे? स्टेथोस्कोप से। लेकिन किन किन में सुन सकते हैं? इन केस ऑफ एथलीट्स एंड चिल्ड्रंस ओनली। ठीक है, बाकी ये अगर आप नॉर्मल इंसान में सुनोगे इट मीन्स दैट पर्सन इज इन डिजीज्ड कंडीशंस। ठीक है, मतलब उसमें पैथोलॉजी है। यहाँ पे मैंने लिखा है इट ऑकर, इट कैन बी हर्ड इन द पैथोलॉजिकल कंडीशंस। ठीक है, पैथोलॉजिकल कंडीशंस ऐसी जिनमें ये आपकी इजीली ऑडिबल होती है। कौन सी? आपकी थर्ड हार्ट साउंड। ठीक है, नॉर्मल इंसान में। ठीक है, एथलीट्स और चिल्ड्रंस को छोड़ के। ठीक है, तो कब ये ऑडिबल होगी इजीली? इन केस ऑफ कार्डियक फेलियर एंड कार्डियक मायोपैथी। जब आपके कार्डियक फेलियर होगा किसी पर्सन का, या फिर कार्डियक मायोपैथी। कार्डियक मायोपैथी क्या होता है? जो आपके मसल होते हैं, कार्डियक मसल, उनके रिलेटेड डिसऑर्डर्स, दैट इज कॉल्ड एज अ कार्डियक मायोपैथी। यहाँ पे मैंने लिखा है मसल डिसऑर्डर्स। ठीक है, देख लीजिए, पैथोलॉजिकल कंडीशंस व्हेन इट बिकम्स लाउड। कौन बिकम्स लाउड? थर्ड हार्ट साउंड। नॉर्मल के केस में इट बिकम्स लाउड एंड ऑडिबल, और कार्डियक फेलियर एंड कार्डियक मायोपैथी। नॉर्मली हम ये किन में हर्ड कर सकते हैं? एथलीट्स और चिल्ड्रंस में। बाय द स्टेथोस्कोप इट कैन बी इजीली हर्ड, बट इन केस ऑफ नॉर्मल पर्सन इट कैन बी हर्ड ओनली ड्यूरिंग द पैथोलॉजिकल कंडीशंस लाइक कार्डियक फेलियर एंड कार्डियक मायोपैथी। आई होप आपको समझ आ गया होगा। व्हेन थर्ड हार्ट साउंड इज हर्ड बाय स्टेथोस्कोप, जब आप इसको सुनोगे तो अब अभी तक कितनी दो साउंड्स आ चुकी थी, अब तीसरी हार्ट साउंड भी आ गई है। देन द कंडीशन इज कॉल्ड एज अ ट्रिपल हार्ट साउंड। इसको क्या कहते हैं? ट्रिपल हार्ट साउंड, क्योंकि इस टाइम पे आप कितनी बीट सुन रहे, कितनी हार्ट साउंड सुन रहे? 3 हार्ट साउंड सुन रहे। एंड दैट कंडीशन इज कॉल्ड एज अ ट्रिपल हार्ट साउंड व्हेन द थर्ड हार्ट साउंड बिकम्स ऑडिबल बाय स्टेथोस्कोप एंड व्हेन इट इज हर्ड बाय द स्टेथोस्कोप द कंडीशन इज कॉल्ड एज अ ट्रिपल हार्ट साउंड। ठीक है, आई होप आप थर्ड हार्ट साउंड की अप्लाइड फिजियोलॉजी समझ गए होंगे। नॉर्मली किन में हर्ड होती है? एथलीट्स और चिल्ड्रंस में। पैथोलॉजिकल कंडीशंस में कार्डियक फेलियर और कार्डियक मायोपैथी। ठीक है, एंड व्हेन हर्ड होगी इसको क्या कहेंगे? ट्रिपल हार्ट साउंड। आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, उसके बाद फोर्थ हार्ट साउंड पे चलते हैं। ले लीजिए, आगे चलते हैं लास्ट, दैट इज द फोर्थ हार्ट साउंड। तो ठीक है, सबसे पहले हम देखेंगे कैसे प्रोड्यूस हो रही है, उसके बाद इसकी अप्लाइड फिजियोलॉजी। तो ठीक है, कैसे प्रोड्यूस हो रही है? इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द लास्ट रैपिड फिलिंग फेज ऑफ द वेंट्रिकुलर डायस्टोल। मतलब जो आपका लास्ट रैपिड फिलिंग फेज होता है वेंट्रिकुलर डायस्टोल का, उसमें ये प्रोड्यूस होती है, या जिसको हमने एट्रियल सिस्टोल भी कहा था। किस वजह से प्रोड्यूस होगी? बिकॉज ऑफ द एट्रियल किक। जब 10% ऑफ द ब्लड जो आपके हार्ट में बचा था एट्रिया में, तब आपका एट्रिया कंट्रैक्ट कर रहा था। उस कंट्रैक्शन ऑफ एट्रिया की वजह से आपकी फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो रही थी। कौन सा फेज था? लास्ट रैपिड फिलिंग फेज ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल। ठीक है, कंप्लीट।
कैसे प्रोड्यूस हो रहा है, उसके बाद इसकी अप्लाइड। अप्लाइड में क्या होता है, दिस फोर्थ हार्ट साउंड बिकम्स ऑडिबल इन केस ऑफ वेंट्रिकुलर स्टिफनेस। जब आपके वेंट्रिकल्स में स्टिफनेस बढ़ जाती है, ठीक है, तब क्या होता है, तब ये एट्रिया जो होते हैं ये कंट्रैक्ट करते हैं फोर्सफुली, क्योंकि उसको ये ओवरकम करनी है ये स्टिफनेस। टू ओवरकम दिस वेंट्रिकुलर स्टिफनेस विच हैज ऑकर्ड, द एट्रिया कंट्रैक्ट्स फोर्सफुली। एट्रिया बहुत फोर्स से कंट्रैक्ट करता है, विच प्रोड्यूसेस द साउंड दैट इज कॉल्ड एज द फर्स्ट हार्ट साउंड, फोर्थ हार्ट साउंड दैट बिकम्स ऑडिबल। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा है फोर्थ हार्ट साउंड बिकम्स ऑडिबल इन केस ऑफ वेंट्रिकुलर स्टिफनेस। ठीक है, कब ये ऑडिबल होती है, कब आप इसको स्टेथोस्कोप से सुन सकते हो, जब वेंट्रिकुलर स्टिफनेस बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि उस वेंट्रिकुलर स्टिफनेस को ओवरकम करने के लिए आपका एट्रिया बहुत जोर से कंट्रैक्ट करता है, जिसकी वजह से आपकी फोर्थ हार्ट साउंड जो है दैट बिकम्स ऑडिबल। ठीक है, यहाँ पे मैंने लिखा है टू ओवरकम द वेंट्रिकुलर स्टिफनेस एट्रिया कंट्रैक्ट्स फोर्सफुली प्रोड्यूसेस फोर्थ हार्ट साउंड। ठीक है, टू ओवरकम दिस वेंट्रिकुलर स्टिफनेस, जो कि हो गई है किसी पैथोलॉजिकल कंडीशन की वजह से आपके वेंट्रिकल स्टिफ हो गए, तो उसका उस कंडीशंस में क्या होगा, आपका एट्रिया फोर्सफुली कंट्रैक्ट करेगा। जो जब कंट्रैक्ट करेगा तो आपकी फोर्थ हार्ट साउंड कैसी हो जाएगी, ऑडिबल हो जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया इसका रीजन और ये हो गया इसकी अप्लाइड। अब मैं बताता हूँ यहाँ पे कुछ पॉइंट्स। ठीक है, जैसे हमने फर्स्ट हार्ट साउंड पढ़ा, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, और उनकी अप्लाइड फिजियोलॉजी भी कंप्लीट की। ठीक है, तो जो फर्स्ट हार्ट साउंड है और सेकंड हार्ट साउंड, उनको हम इजीली स्टेथोस्कोप से हर्ड कर सकते हैं, और जो आपकी थर्ड हार्ट साउंड है वो हम सिर्फ एथलीट्स और इन केस ऑफ चिल्ड्रंस में स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। बाकी अगर नॉर्मल इंसान में थर्ड हार्ट साउंड को सुनना हो, उसके लिए हमें चाहिए माइक्रोफोन। ठीक है, इट कैन बी हर्ड बाय द माइक्रोफोन। कौन सी, आपकी थर्ड हार्ट साउंड। ठीक है, लेकिन जो फोर्थ हार्ट साउंड है ये सिर्फ एक ही कंडीशन में ऑडिबल होगी, जब वेंट्रिकुलर स्टिफनेस होगी। लेकिन अगर नॉर्मली सुनना है, इसको हम ना स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं, ना ही माइक्रोफोन से। इट कैन बी ओनली रिप्रेजेंटेड ग्राफिकली। ठीक है, इसकी सिर्फ हम डिमॉन्स्ट्रेशन कर सकते हैं, दैट इज ग्राफिकल डिमॉन्स्ट्रेशन। किसकी, फोर्थ हार्ट साउंड की। बाकी जो है आपकी फर्स्ट सेकंड स्टेथोस्कोप से, थर्ड माइक्रोफोन से, नॉर्मल पर्सन की मैं बात करूं, माइक्रोफोन से, और फोर्थ ग्राफिकली। बाकी थर्ड हार्ट साउंड इज इजीली हर्ड इन केस ऑफ चिल्ड्रंस एंड एथलीट्स विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। ठीक है, तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर भी कंप्लीट होता है, दैट इज हार्ट साउंडर्स। तो आपको याद रखना है कि जो कार्डियक साइकिल है, या तो वो अकेले एग्जाम में आएगा 5 मार्क्स का, लेकिन जब वो 10 मार्क्स का आएगा तो उसके साथ एक और क्वेश्चन होगा, एक्सप्लेन कार्डियक साइकिल अलोंग विद द हार्ट साउंडर्स। ठीक है, तो ये दो टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको अच्छे से रिवाइज कीजिएगा, इसके नोट्स बनाइएगा। अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है चैनल का, टेलीग्राम चैनल का, आप वहाँ से ज्वाइन करके वहाँ से नोट्स डाउनलोड कर लेना। ठीक है, आई होप आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा अच्छे से। अपना जो अगला टॉपिक होगा दैट विल बी कार्डियक आउटपुट। ठीक है, उसके बाद हम कार्डियक आउटपुट, देन वी विल गो टू द एट्रियल ब्लड प्रेशर। ठीक है, इसी के साथ आपका ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट होगा यूनिट, उसके बाद हम अगले यूनिट पे चलेंगे। ठीक है, आई होप आपको आज का लेक्चर अच्छे से समझ आ गया होगा, आपने इसके नोट्स बनाए होंगे। ठीक है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज कीजिए। ठीक है, शेयर कीजिए और पढ़ते जाइए, कंटिन्यूसली रिवाइज कीजिए। ठीक है, आपसे मिलते हैं अब अगले लेक्चर में। ठीक है, जो कि अगला टॉपिक कौन सा है अपना, कार्डियक आउटपुट। ठीक है, तो अगला लेक्चर जो होगा दैट विल बी ऑन द कार्डियक आउटपुट। आज आपका कार्डियक साइकिल प्लस हार्ट साउंडर्स टोटल कंप्लीट होता है। ठीक है, आप इसके नोट्स बनाना अच्छे से। टिल देन मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। टिल देन थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट।